अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं प्रैंकस्टर फ़नी प्रैंक साउंड एप्लीकेशन के बारे में। आज की वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि आप लोगों ने इस एप्लीकेशन को किस तरह से यूज़ करना है। तो सबसे पहले आप लोगों ने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल कर लेने के बाद आप लोगों ने यहाँ ओपन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप लोग यहाँ ओपन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद थोड़ी सी ये एप्लीकेशन लोडिंग लेगी। उसके बाद ये एप्लीकेशन आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। अब दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि आप लोगों ने इस एप्लीकेशन को किस तरह से यूज़ करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने ऐड आएगी। ऐड को आपने ऊपर से कैंसिल कर देना है। कैंसिल करने के बाद देखें ये एप्लीकेशन हमारे सामने ओपन हो गई है। अब देखें आपको यहाँ पे काफ़ी कैटेगरी के यहाँ पे साउंड मिल जाते हैं। ये देखें प्रैंक साउंड। अब देखें यहाँ पे हॉट है, फाट है, यानी कि हेयर क्लिपर भी है। देखें यहाँ पे और भी काफ़ी ज़्यादा हॉरर है। इसके अलावा देख सकते हैं कि एनिमल वाले है। इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पे प्रैंक साउंड मिल जाते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये हेयर कट वाला है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने एक ऐड आएगी। उस ऐड को आप लोगों ने वॉच करना है। ऐड को दोस्तों जैसे बात करेंगे, उसके बाद कैंसिल पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप कैंसिल पे क्लिक कर देंगे, उसके बाद देखें ऐड को मैं यहाँ से कैंसिल करता हूँ। कैंसिल करने के बाद देखें यहाँ पे आपको टाइमर मिल जाता है। इसके बाद लूप मिल जाता है। अब देखें यहाँ पे आप अपना वॉल्यूम इंक्रीज़ कर सकते हैं। देखें दोस्तों, यहाँ से मैं टाइमर को ऑन करता हूँ। ये देखें मैक्सिमम आप कितना रखना चाहते हैं। ये देखें 1 मिनट तक, यानी कि इसे ऑन करना चाहते हैं तो उतना आप कर सकते हैं। ये देखें यहाँ से मैं कैंसिल करता हूँ। अब इसे प्ले करते हैं। प्ले करने के लिए आपने ऊपर ये जो मशीन बनी हुई है हेयर कट वाली, इस पर क्लिक करना है। ये देखें इस पे क्लिक करेंगे तो ये देखें ऑन हो चुका है। अब इसे ऑफ़ करना है तो ये देखें इसका वॉल्यूम भी आप यहाँ से कम कर सकते हैं या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे लूप करना है तो ये देखें आप लूप पे भी क्लिक कर सकते हैं। इसका साउंड आप नीचे से इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ से बैक आता हूँ, किसी और का देखते हैं। देखें आपको दोबारा ऐड देखने को मिलेगी। आप लोगों ने इस ऐड को वॉच कर लेना है। अब देखें यहाँ पे ये देखें यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे साउंड मिल जाते हैं। ये देखें ये इमोजी वाला है, मैं आपको ये भी दिखाता हूँ इमोजी वाला। ये देखें कुछ यहाँ पे फ्री है, कुछ के दोस्तों आपको ऐड देखने को मिलेंगे। देखें यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये देखें यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको साउंड मिल जाते हैं। ये देखें, ये देखें अभी मैं आपको प्ले करके भी दिखाता हूँ। ये देखिएगा, ये यहाँ से मैं आपको होट पे आता हूँ तो ये देखें एम इमोजी वाला हम करते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ऐड को कैंसिल कर देता हूँ। कैंसिल करने के बाद देखें इसका वॉल्यूम आप जितना रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। उसके बाद आप लोगों ने ऊपर इस इमोजी पे क्लिक करना है। ये देखें इस तरीके के साथ उसके बाद देखें यहाँ पे आपको काफ़ी कैटेगरी के साउंड मिल जाते हैं। जो आप साउंड का यानी कि प्रैंक करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से आपको काफ़ी कैटेगरी के साउंड मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको माई स्पेस वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद देखें यहाँ पे यहाँ से रेट कर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। इसके अलावा शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा प्रैंक साउंड आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। ये देखिए काफ़ी कैटेगरी के साउंड है। मीन्स के काफ़ी ज़्यादा इसे यूज़ करना सिंपल है। आप लोगों ने जो भी यानी कि जैसा भी प्रैंक करना है उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों ने ऊपर इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखें, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देखें इस तरीके के साथ आप इस एप्लीकेशन को इजीली यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।